अस्सलाम वालेकुम। जी, तो आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे ईस्ट शेखुपुरा का जो कनाल पटवारी का टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट आया है। तो उस जो कनाल सर्कल है उसके अंदर टोटल सीटें थी हमारे पास 37। 37 के अगेंस्ट सिर्फ़ और सिर्फ 54 कैंडिडेट्स क्वालीफाई किए हैं फॉर इंटरव्यू के लिए। अब इतने कम स्टूडेंट क्वालीफाई करना इंटरव्यू के लिए और वो भी इतनी ज़्यादा सीटों के अगेंस्ट, ये बहुत ही ज़्यादा हैरत की बात है। इस वीडियो के अंदर हम ये भी देखेंगे कि ओपन मेरिट पर कितनी सीटें थी और इतने ज़्यादा बच्चे फेल क्यों हुए हैं। तो आइए सबसे पहले हम चलते हैं रिजल्ट की तरफ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें। इंशाल्लाह हम जल्दी और जल्दी इंटरव्यू की तैयारी के लिए भी आप लोगों के लिए लेके आ रहे हैं इंटरव्यू सेशन फ्री ऑफ कॉस्ट ऑन यूट्यूब, ताकि बहुत से बच्चे ये कह रहे थे कि सर पेड सेशन होना चाहिए ताकि हम फोकस करके तैयारी कर सकें। लेकिन मसला यहाँ पर फोकस का इसलिए नहीं है क्योंकि देखिए आप लोगों का जॉब का मसला है। अगर आप अभी भी सीरियस नहीं हो रहे तो फिर कभी भी सीरियस नहीं हो सकते। तो यूट्यूब पर इंटरव्यू सेशन करने का मकसद ये है कि वहाँ पर अगर आप वीडियोस एक दफ़ा देख सकेंगे, बार-बार देख सकेंगे, जब भी आपको लगेगा कि आपको चीज़ें दोबारा रिवाइज़ करनी चाहिए, तो आप सुकून से वीडियो निकालेंगे और रिवाइज़ कर लिया करेंगे। लेकिन अगर ज़ूम पर हम ऑनलाइन पेड सेशन करें, तो वो आप एक दफ़ा देख सकेंगे, बार-बार देखने का आपके पास मौका नहीं होगा और ताकि फिर नए सेशन में आ जाता है बंदा, तो इस तरह फिर मसला होता है। तो मैं कहता हूँ कि फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों के लिए मैं सेशन करूँ यूट्यूब पर। और नंबर 2 पर फ्री ऑफ कॉस्ट करने का मकसद ये भी है क्योंकि बहुत बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो गाँव देहात में रहते हैं और वहाँ पर इंटरनेट का इशू होता है और वो ज़ूम पर क्लासेस लेना उनके लिए एक फ़ीज़िबल ऑप्शन नहीं होता। तो आइए हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं जो आज हमारा ईस्ट शेखुपुरा का रिज़ल्ट आया है। 3 जुलाई को आ गया था बाय द वे। उसके अंदर कौन-कौन सी अ, इंटरव्यू पर कितने लोगों ने क्वालीफाई किया है, कितनी सीटें ओपन मेरिट पर थी और कितनी बाकी थी, हम उसको डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं जी रिज़ल्ट की तरफ। जी, तो यहाँ पर हम रिज़ल्ट पर क्लिक कर लेंगे, उसके बाद रिटर्न रिज़ल्ट्स हैं। इस पे जाने के बाद ये हमारे पास जो 3 जुलाई को रिज़ल्ट आया 17 जे का, इसके अंदर हम देख लेते हैं। तो ये टोटल ये 37 पोस्ट हैं जिसके अंदर 54 कैंडिडेट्स ने क्वालीफाई किया फॉर इंटरव्यू के लिए। अब देखिए 37 में से जो 2 रिज़र्व थी फॉर माइनॉरिटी कोटा के लिए, बाकी रहेगी हमारे पास 35। 6 रिज़र्व थी फॉर वुमेन के लिए 35, बाकी रहेगी 29। 29 में से एक रिज़र्व थी स्पेशल पर्सन के लिए, बाकी 28 रहेगी और 7 पोस्ट रिज़र्व थी फॉर एम्प्लॉय चिल्ड्रन कोटा, तो बाकी रहेगी 21। अगर हम 21 को 5 से मल्टीप्लाई करें तो ये 105 सीट बनती हैं। मतलब एक अगर हम सिर्फ़ और सिर्फ कंसीडर करें ओपन मेरिट कोटा को भी, ओपन मेरिट के अगेंस्ट सीटें को भी, तो 21 सीटों के अगेंस्ट 5 लोग अगर मल्टीप्लाई करें तो वो भी 105 बनते हैं। लेकिन यहाँ पर ओवरऑल जो सीटें 37 के अगेंस्ट सिर्फ और सिर्फ 54 कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। तो पहले हम उनको देख लेते हैं जी और बाद में हम डिस्कस करते हैं कि क्या वजह हो सकती है। 1 से लेकर 17 तक ये बच्चे हैं और इनमें मेरे काफ़ी स्टूडेंट भी ऐसे हैं जिनको मैं गाइड करता रहा हूँ उनकी टाइपिंग टेस्ट के लिए, तो उन्होंने भी क्वालीफाई किया है। 29 के लिए 29 तक ये हैं, फिर 30 से लेकर 47 तक ये बच्चे हैं एंड देन हमारे पास 54 तक ये बच्चे हैं। और वुमेन कोटा के अगेंस्ट सबसे ज़्यादा मेरा ख्याल है शेखुपुरा में फ़ीमेल्स ने क्वालीफाई किया है। 14 कैंडिडेट्स ऐसी फ़ीमेल हैं जिन्होंने क्वालीफाई किया है फॉर इंटरव्यू के लिए ईस्ट शेखुपुरा में। ये जो है ना सीरियल नंबर 1 से लेकर 14 तक, ये पहली जो 16 की 16 सीरियल नंबर्स हैं ना 1 से लेकर 16 तक, ये सारी की सारी लड़कियाँ और उन्होंने सारे क्वालीफाई किया इंटरव्यू के लिए। अब देखें क्या होगा कि ये जो रिज़र्व्ड हैं फॉर वुमेन के लिए वो 6 सीटें हैं। इन 14 में से 6 फीमेल ऐसी होंगी जिनको मिल जाएंगी वुमेन कोटा के अगेंस्ट सीटें। बाकी जो 8 फीमेल्स होंगी वो ओपन मेरिट के अंदर जो उनका जो नाम आया है वो वहाँ से भी सीट ले सकेंगी। और उसके बाद जो हमारे पास माइनॉरिटी कोटा है उसके अंदर भी 2 कैंडिडेट्स ने क्वालीफाई किया है। स्पेशल पर्सन के अंदर भी 2 ने किया है और एम्प्लॉय कोटा के अगेंस्ट किसी भी कैंडिडेट्स ने क्वालीफाई नहीं किया। तो ये बड़ी हैरत की बात है कि 7 सीट्स थी और एम्प्लॉय कोटा की, लेकिन वहाँ पर किसी ने भी क्वालीफाई नहीं की। तो यहाँ पर बच्चों के कम नाम आने की वजह क्या हो सकती है, कैंडिडेट्स के कम नाम आने की वजह क्या हो सकती है? तो मेरे ख़्याल में यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो बच्चे फ़ेल हुए हैं वो उनकी वजह है कि उनकी टाइपिंग प्रैक्टिस ही नहीं थी, उनकी टाइपिंग स्पीड 40 से ज़्यादा आई ही नहीं। क्योंकि इससे पहले जितने भी हमने सर्कल का रिज़ल्ट देखा है वहाँ पर ओपन मेरिट के अगेंस्ट जो सीटें थी वहाँ पर उन्होंने एक सीट के अगेंस्ट 5 लोगों को बुलाया है इंटरव्यू के लिए। यहाँ पर अगर उन्होंने नहीं बुलाया तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर कैंडिडेट्स जो है उन्होंने क्वालीफाई ही नहीं किया इंटरव्यू के लिए, मतलब उनका टाइपिंग टेस्ट पास ही नहीं हुआ। अब देखें जो ओपन मेरिट पर हैं वो 21 सीटें हैं, बनते वहाँ पर 105 लोग हैं, 37 पोस्ट थी, लेकिन वहाँ पर बंदे क्वालीफाई ही नहीं कर पाए, तो वो कैसे वो उनको बुलाते फॉर इंटरव्यू के लिए। यहाँ पर अगर कोई ऐसा कैंडिडेट होता जिसकी टाइपिंग स्पीड 40 भी निकल आती तो वो उसको भी कॉल कर लेते, क्योंकि यहाँ पर पहले ही 54 कैंडिडेट शॉर्ट हैं।
मतलब 54 हैं तो 51 जो कैंडिडेट्स हैं वो शॉर्ट हैं। टोटल 105 करें तो उसमें से अगर 54 माइनस करें तो 51 कैंडिडेट्स ऑलरेडी शॉर्ट हैं। तो मतलब अगर किसी कैंडिडेट्स की अगर 40 वर्ड्स पर मिनट भी स्पीड निकल आती है तो उसको भी वो कॉल कर लेते हैं फॉर इंटरव्यू के लिए। तो ये बच्चों की टाइपिंग स्पीड निकली ही नहीं। बच्चे क्या करते हैं, बच्चे लास्ट मतलब जब वो वेट करते रहते हैं कि कब टाइपिंग टेस्ट की डेट आ जाए तो वो तैयारी शुरू करें। यही सबसे बड़ी फेलियर की निशानी है उनकी नाकाम होने की, कि वो वेट करते रहते हैं कि कब हमारे टाइपिंग टेस्ट की डेट आए और तब हम तैयारी शुरू करें। बहुत से बच्चे से कमेंट करते हैं कि सर हमारी अभी हमने टाइपिंग टेस्ट डेट आ गई है, अब हमने टाइपिंग टेस्ट की तैयारी शुरू कर दी है, तो हमारा फ़लाँ डेट को टेस्ट है, तो बताएं सर मेरी टाइपिंग जो स्पीड है ना वो 30 से ऊपर नहीं जा रही। तो मैं उनको कहता हूँ कि अब आपको कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि ये सन 2023 के अंदर जुलाई में सीटें आ गई थी। अब दोबारा जुलाई आ गया, तो अगर अभी तक आपकी टाइपिंग स्पीड 40 से ऊपर नहीं जा सकी तो अब आप 10 दिन में क्या कर लेंगे। तो इसलिए कोशिश ये करें कि अगर आपकी टाइपिंग टेस्ट की डेट नहीं आई तो वो जल्दी आ जाएगी, आप अपना फोकस करें टाइपिंग टेस्ट पर और मेरिट में आने की कोशिश करें, क्योंकि ये सीटें बहुत अच्छी हैं, अनएम्प्लॉयमेंट रेशो बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो आप ज़रूर फोकस करें अपनी टाइपिंग स्पीड पर। ये दुआ में याद रखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।